एक बार फिर से भाई और बहन की जोड़ी ने कमाल कर दिया है। नमस्कार, आप देख रहे हैं जम्मू परिवर्तन। आज I love Dogri के नाम से एक एल्बम जो है वो रिलीज हुई है। पूरी जानकारी लेंगे, पूरी टीम जो है इनकी हमारे साथ बैठी है। सचिन जी, इस एल्बम के बारे में बताइए कि क्या कुछ खास है, क्योंकि कितने सॉन्ग है इसमें और किसने लिखे, पूरी जानकारी दीजिए। पूरी जानकारी आपको देंगे। पहले तो बड़ा बड़ा शुक्रिया जम्मू परिवर्तन का, हमें इतना मतलब कि एक प्लेटफॉर्म देने के लिए। ते डोगरी च गल्ल करगे जी, एल्बम दा नांऽ ऐ जी I love Dogri. एह्दे च छे गाने ऐ, छे दे छे गाने जेह्ड़े ऐ ओह् डिफरेंट तरीके दे गाने न। ते नच्चने आह्ले गाने बी हैन, सैड सॉन्ग बी हैन, रोमांटिक बी, ते गड्डी च सुनने आह्ले गाने बी, धमाके आह्ले। सो बाकी एल्बम दे जेह्ड़े म्यूजिक ऐ, पूरा म्यूजिक जेह्ड़ा बलोरिया बीट्स होरें कीते दा ऐ, ते लिरिक्स जेह्ड़े न ओह् लिखे दे न ओह् आरकेटी भैया होरें लिखे दे, राजेश कुमार थापा जी ने। ते वीडियो जेह्ड़ी ऐ ओह् गुरमीत सिंह भैया ने, उ'नें सारी वीडियोज उ'नें कीती दियां न। ते एह् सारे गाने जेह्ड़े तुहानू डिजिटल प्लेटफॉर्म पर, लाइक यूट्यूब पर ते साढ़ा चैनल ऐ शौकीन रिकॉर्ड्स, उद्धर लब्भी जाने न। ते बाकी इंटरनेशनल लेवल पर स्पॉटीफाई, गाना, एप्पल म्यूजिक, इंस्टाग्राम, फेसबुक, उद्धर तुहानू एह् गाने लब्भी जाने। ते इंस्टाग्राम पर बी इसलै काफी ज़्यादा प्यार मिला दा ऐ। ते जम्मू आह्लें दे अग्गें इ'यो साढ़ी रिक्वेस्ट ऐ कि साढ़े गाने गी मता कोला मता प्यार देओ। एह् जोड़ी तुसें पैह्ले बी दिक्खी चुके होगे जम्मू परिवर्तन ते। मिगी सनाओ कि कनेहा रेहा एह्, जि'यां हून इक एल्बम कड्ढी तुसें, क्योंकि जम्मू च गाने बनदे न, इक इक गाना बनदा, इक रिलीज होंदा ऐ, ते छे गाने कड्ढे, कि'यां कोई सपोर्ट शपोर्ट मिली कुसै दी जां फिर कल्ले गै? नेईं, सपोर्ट इ'यां गै मिला दी कि लोक प्यार देआ दे न मते कोला मते। रोज सानूं दिक्खने गी मिलदा कि इंस्टाग्राम पर दो जां तिन्न मैक्सिमम रील्स लोकें सानूं टैग कीते दा होंदा, साढ़े गाने उप्पर रील्स बना दियां बड़ियां ज़्यादा। पर दूई चाल्ली सपोर्ट तुस आखो ते ओह् ते हाल्ले किश निं ऐ, ते ओह् ते भैया सम्हाला दे न सब किश। एह् हाल्ले किन्ने, मतलब कि किन्ने गाने करी चुके ओ तुस? खासकर तुसें, में पैह्ले बी थुआढ़े नाल मुलाकात कीती ही, हां जी, हां जी। ते हून मतलब कि किन्ने गाने तुस डोगरी च करी चुके ओ? इक साढ़ा भैया हुंदे ते पैह्ले दे बी आए दे न, ते जेह्ड़ा मेरे कन्नै गाना इक होएआ जिसी बड़ा गै मता प्यार मिलेआ, जेह्दे पर पैह्ले इंटरव्यू होएआ हा, तेरे पिच्छे नांऽ ऐ उस गाने दा, ते ओह् साढ़ा पैह्ला डुएट सॉन्ग हा। ओह्दे बाद हून असें एल्बम रिलीज कीती ऐ, ते एह्दे बिच छे गाने, छे दे छे डोगरी च न, ते एह् मैक्सिमम असें कट्ठे गै कीते दे न। सनागे, क्योंकि लोक तुसें पैह्ले बी बड़े थुआढ़ी जोड़ी नू पसंद कर चुके हैं, हां जी, हां जी। जम्मू परिवर्तन उत्ते गै कुछ सनाओ। जी बिल्कुल। भैया, वहीं से स्टार्टिंग से स्टार्ट करें, करो स्टार्ट। हो इक तेरे हाईलाइट ने बाल, दूआ लेई ऐ स्कूटी लाल, इक तेरे हाई हील दी सैंडल, वाइट ड्रेस पूरी मेरी लग्गे कैंडल, ओ साढ़ा दिल जलानी ऐ। तूं काला चश्मा पाइयै डाढे तीर चलानी ऐ, तूं काला चश्मा पाइयै डाढे तीर चलानी ऐ। तू नेईं लै मेरे कन्नै पंगा, रोगा ऐ तेरे लेई चंगा। जे तू फिर बी नेईं ओ मुड़ेआ, अ'ऊं भन्ननियां तेरियां टंगां। तेरे जेह् शतूने अग्गै, तेरे जेह् शतूने अग्गै वे मैं कैर कमानी आं। अ'ऊं काला चश्मा पाइयै बुलट दे फैर चलानी आं। सुनकर कैसा लगा? आप इनकी एल्बम जो है, जितने भी गाने, आप जरूर शेयर कीजिए, क्योंकि बात डोगरी की है, बात डुग्गर प्रदेश की है, बात जम्मू की है। तो किस तरह से ये एल्बम देखेंगे, दर्शकों को बताएं। सबसे पहले तो एक भी जम्मू शहर गाने का नाम है, इसी एल्बम का गाना है, उसकी हमने वीडियो की है, वो इंट्रो सॉन्ग है। तो बाकी सारे ऑडियोज आपको शौकीन रिकॉर्ड्स पे मिल जाएंगे और डिजिटल प्लेटफॉर्म पर भी मिल जाएंगे। तो सर्च करने के लिए कुछ बताएं, जो गाना आपने यूट्यूब में डाला। बिल्कुल, I love Dogri सर्च कीजिए तो आपको सारे गाने मिल जाएंगे। यूट्यूब अकाउंट है? जी बिल्कुल। चलिए, जितने भी दर्शक इस वक्त देख रहे हैं, आप जरूर इन्हें सपोर्ट कीजिए। आपका एक व्यूज, आपका एक लाइक जो है, इनको और इनकरेज करेगा और ये और ज्यादा मेहनत करके और भी ज्यादा काम करेंगे जम्मू के लिए, डोगरी के लिए। तो मुझे बताएं कि कुछ और सुना के बता सकते हैं डोगरी, क्योंकि आप बहुत अच्छी डोगरी बोलते हैं। जी बिल्कुल, आप एल्बम में से ही हम सुनाएं? कोई भी, आपको जो हमारे दर्शकों को अच्छा लगे, जो आपको अच्छा लगे, जो भी, क्योंकि इससे पहले भी जब आपने गीत सुनाए थे तो काफी ज्यादा जो है लोगों ने शेयर भी किया था। जी, जी, उनमें से कोई भी अच्छा सा। माए नी मेरिये शिमले दी राहें, चंबा कितनी दूर। माए नी मेरिये शिमले दी राहें, चंबा कितनी दूर। शिमले नी वसना, समाटुए नी वसना, शिमले नी वसना, समाटुए नी वसना, वसी लैना चंबे जरूर, वसी लैना चंबे जरूर। माए नी मेरिये शिमले दी राही, चंबा कितनी दूर। आप ज़रूर कमेंट कीजिएगा कि इनकी आवाज़ आपको कैसे लगी। ये जोड़ी, पहले भी मैं आपको इनसे रूबरू करवा चुका हूँ और अब इन्होंने एक एल्बम जो है वो रिलीज़ की है, I love Dogri YouTube account है इनका। तो आप I love Dogri जब लिखोगे तो आपको जो है वो गीत सुनने को मिलेगा। गराई देआ लंबड़ा हो, इना छोरुआ जो, हो इना जागता जो ले समझाई, के बत्ते जंदे सीटी मारदे, हाय, पे बत्ते जंदे सीटी मारदे। इस्सै गराई देआ लंबड़ा हो, इस्सै गराई देआ लंबड़ा हो, इना छोरुआ जो, हो इना जागता जो ले समझाई, पे बत्ते जंदे सीटी मारदे हो, पे बत्ते जंदे सीटी मारदे। एक सॉन्ग आपने, इससे पहले जब मैंने आपका इंटरव्यू किया था, गल सुन बेलुआ, वो डोगरी, बहुत सारे लोगों ने आपको सुना था और काफी ज्यादा अप्रिशिएट भी किया था। वो दो लाइनें जल्दी से आप सुना दीजिए। जी। ओ गल सुन बेलुआ बेईमाना, बंगलुआ चोर पेदे हो। गल सुन बेलुआ बेईमाना, बंगलुआ चोर पेदे हो। बेलिया खन्ना ते पट लशकाना, नित नवी मंजी तरोड़ी हो। बेलिया खन्ना ते पट लशकाना, नित नवी मंजी तरोड़ी हो। जली जाए राम बने दा ठाना, पुच्छी पुच्छी मार दिंदे हो। जली जाए राम बने दा ठाना, पुच्छी पुच्छी मार दिंदे हो। जी। चलिए, शुक्रिया। एक आखिरी मैसेज यूथ को दे दीजिए कि आप एल्बम के रिलेटेड कुछ बता दीजिए। एल्बम के रिलेटेड यही है जी, जैसे हम डोगरी को प्यार कर रहे हैं, डोगरी हमारी माँ है, तो वैसे ही सारे डोगरी की सेवा करें और डोगरी को प्यार करें। सुनो डोगरी ते सनाओ डोगरी। हाँ जी, बिल्कुल। इ'यै आखना चाह्न्ने आं कि बाकी लैंग्वेजेस बी अपने बच्चें गी सखाओ, एजुकेटेड बनाओ, मगर अपनी जेह्ड़ी अपनी मां बोली डोगरी ऐ, ओह्दे कन्नै बच्चें गी कनैक्टेड रक्खो ते डोगरी बोलना जरूर सखाओ। चलिए, शुक्रिया। तो ये पूरी टीम I love Dogri, इन्होंने एल्बम एक रिलीज की है, आप जरूर उस एल्बम को यूट्यूब में देखिएगा। एक गाना इन्होंने I love Dogri के नाम से भी इन्होंने जो यूट्यूब अकाउंट में डाला है, और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, क्योंकि ये टैलेंट हमारे जम्मू का है, ये डोगरा टैलेंट है। आप लोग देखते रहिए जम्मू परिवर्तन। कैमरामैन दीपक मनहास के साथ जय हिंद।